जरा एक बार सोच कर देखिए, भले ही नींबू की कीमत आसमान छू रही हो, लेकिन ये छोटा सा फल आपकी सेहत के लिए खजाना साबित हो सकता है। आइए जानते हैं कैसे। बस आप एक नींबू को गैस पर हल्का सा सेक लीजिए। इसके बाद उसे बीच से काटकर उसका रस एक चम्मच में निचोड़ लें। अब उसमें बस एक चुटकी सेंधा नमक डालकर अच्छे से घुमाइए और तुरंत पी लीजिए। हफ्ते में 5 से 6 बार ये नुस्खा अपनाइए और फिर देखिए जादू। खांसी, जुकाम और गले का दर्द ऐसे गायब हो जाएगा जैसे कभी था ही नहीं। ये एक बेहद असरदार घरेलू उपाय है, तो इसे जरूर आजमाइए। और हाँ, ऐसे ही बेस्ट और यूनिक कंटेंट को जानने के लिए हमें फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।